हेलो तो भाई लोग, महादेव ईवी जोधपुर में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास ओकिनावा की गाड़ी आई है। इस गाड़ी में एक तो इसके हैंडल बेयरिंग गए हुए हैं और दूसरी बात ये हैंडल तिरछा चल रहा है। एक तरफ से बैंड है हैंडल की टी में, जो कि अभी निकाल के हैंडल को सही करेंगे और बाकी इसकी जनरल सर्विस करनी है। और एक इसका मीटर ऑफ है, वो भी सही करना है, रिपेयर करना है। किसी भाई को करवाना हो तो एक बार विजिट करें महादेव ई व्हीकल जोधपुर।